नमस्कार साथियों, हमारे YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत है। टायर साइज है 16-16 ATF कंपनी का टायर है। इनका डिज़ाइन देखें रिम का, और पेंटिंग जो हुआ है चेक करें। ट्रैक्टर का फ्रंट टायर है 16-16 ट्यूबलेस टायर है, ट्यूबलेस टायर साइज 16-16 14 प्लाई रेटिंग, कंपनी ATF। रिम चेक करो, ट्यूबलेस टायर है। टायर के अंदर ट्यूब नहीं है। आप सभी को हम व्यू करते रहेंगे, बात पूरा करें। टायर ब्लॉग देखने के लिए सिंह 2 चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। ये हुआ अपना मामा जी। यहाँ पर सभी साइज का रिम मिल जाते हैं। ट्रैक्टर रिम, कार का रिम नए नए डिज़ाइन में बनाकर सेल करते हैं। गिरन टायर सर्विस के दुकान में सभी साइज का रिम मिलेगा, टायर मिलेगा, सभी कंपनी का रिम मिलेगा, सभी कंपनी का टायर मिलेगा। सभी साइज टायर साइज और सभी कंपनी गिरन टायर सर्विस के दुकान में उपलब्ध है। आप सभी आने का प्रयास करें। गिरन टायर के दुकान में सस्ते दामों में मिलता है टायर। ऐसे रिम तैयार करते हैं, देखिए बड़े भाई। इनके ऊपर टायर फिटिंग होगा 21-16 टायर साइज जो रिम दिखा रहे हैं। दूसरा टायर है इधर, देखिए 16-16 टायर है। अभी ये जो रिम दिखा रहा हूँ ये तैयार हो रहे हैं। इनके ऊपर कौन सा रंग पेंटिंग होगा अगली ब्लॉग में हम बता देंगे। बने रहिएगा हमारे ब्लॉग में। टायर साइज 16-16। ये जो कड़े हैं ना, ये 710 नंबर है। इनके ऊपर 710 नंबर टायर फिटिंग होगा। 30 इंच चौड़ा है। लेंथ पे चौड़ा करवाया जाता है रिम को। देखिए चादर लगे हुए हैं, फुल हैवी चादर। इनके ऊपर जो वेल्डिंग होते हैं, मिग वेल्डिंग होता है। गिरन टायर सर्विस के दुकान में फुल हैवी काम होता है। जो भी काम होते हैं फुल हैवी काम करके देते हैं, गारंटी के साथ। देखिए ट्रैक्टर का फ्रंट रिम है। जो 750-16 का रिम होते हैं ना, उनको कटिंग करके बनाया जाता है चौड़ा। देखिए चौड़ा किए हुए हैं, फुल हैवी रिम। महीना का लावांगे ओके तो ओके थे। ट्रैक्टर का है, देखिए 8 नटे हैं ना। कौन सा ट्रैक्टर में लगेगा हम बताते हैं। फार्म 45 जो 4x4 है ना, उनका आगे वाला टायर है। चेक करो, बिल्कुल नया टायर, नया रिम। यहाँ पर रिम भी मिल जाते हैं ट्रैक्टर का। कंपनी का रिम होगा SSWL का, जो ट्रैक्टर के साथ आते हैं एजेंसी में। देख लीजिएगा आप, SSWL कंपनी का ही होता है रिम। वही यहाँ मिलेगा गिरन टायर सर्विस के दुकान में। नमस्कार साथियों, आप सभी आने का प्रयास करें। गिरन टायर सर्विस के दुकान में सभी तरह का रिम टायर मिलेंगे सस्ते दामों में।
टायर खोलने वाला मशीन देखिए आप सभी, ब्लू पॉइंट। यहाँ पर जो टायर फिटिंग करते हैं मशीन पे करते हैं कि रिम को खरोच ना लगे, सही काम करके देंगे तो सही ढंग से करके देंगे तो बहुत दूर दूर से ग्राहक आते हैं गिरन टायर सर्विस के दुकान में टायर खरीदने, रिम खरीदने। लग गया मामा जी रिम तैयार करने। सामने आ गई जो अभी हम दिखा रहे हैं रिम, कंपनी का रिम है, ट्रैक्टर का फ्रंट रिम। आप सभी लगवाइए ट्रैक्टर के फ्रंट रिम के ऊपर चौड़े चौड़े टायर, फिर देखिए ट्रैक्टर चलाने का मज़ा। जब भी देखें हमारा वीडियो पूरा देखें, बात पूरा करें। हम तो व्यू करते रहेंगे, व्यू आए या ना आए ब्लॉग बनाते रहेंगे। ये 16 टायर आप सभी को दिखाने का बहुत प्रयास करते हैं, सही ढंग से दिखे। चौड़े चौड़े टायर खरीदने के लिए गिरन टायर सर्विस की दुकान में आइए। टायर साइज 550, 17, उनके लिए रिम स्पेशल बनवाना पड़ता है। गुड्डी चेक करो। देखिए बिल्कुल नया रिम, 16/9/28, 16/9/30। नमस्कार बड़े भाई, ये भी पेंटर है अपना। देखिए फुल हैवी काम करता है, पेंटर का कारीगर है ये अपना। आज हमने ब्लॉग में ला दिए हैं। देखिए जो कपड़े हैं ना, ये कपड़े भी पेंट का ही है। अभी जो पेंट लगे हुए हैं, काला पीला चिट्टा उजला सब लगे हुए हैं। फुल हैवी काम करते हैं, गड्डी मोटरसाइकिल सब है ना। ठीक है, हो गया रोटी खा रही है, रगड़ दे पूरा। रोटी खा रही है ना, रोटी खा के प्राइमर मारांगे तो 150 का मारा दी, 25 रगड़ोगी। हाँ बाबा कितनी मेहनत होती है। मेहनत बहुत होते हैं, आपको सपोर्ट मिलेगा पब्लिक की तरफ से। मामा तो बहुत मेहनत करता है ना। मेहनत करते हैं तभी तो रंग अच्छा होता है ना। नहीं मेहनत करेंगे तो कहाँ से अच्छा होगा। फिर तो बोलेगा ग्राहक तो सफाई नहीं आता है। और यहाँ पर जितने भी काम होते हैं बहुत बढ़िया काम करके देते हैं, तसल्ली से काम करते हैं। भले 2 दिन लेट देंगे हम रिम तैयार करके, लेकिन बढ़िया काम करके देंगे, शिकायत नहीं आना चाहिए। पेंटर अपने चैनल का नाम बताइए। जशनदीप 47। ठीक है, इनको भी फॉलो कर लीजिएगा। ये फार्मिंग ब्लॉग, ट्रैक्टर ब्लॉग, पेंटर का काम जितने भी करते हैं सब ब्लॉग पाते हैं। अभी बहुत अच्छे काम करते हैं, जितने भी काम करते हैं। तो आपने सब्सक्राइब करना है। सब्सक्राइब ठीक है, मैं करवा देता हूँ। वो अपना चैनल खोल, मैं वीडियो में बता दूँ। चैनल खोल।
नमस्कार साथियों, जशनदीप 2 जो है इनको भी सपोर्ट करिएगा। ये भी वीडियो शेयर करता है यूट्यूब पर, सब्सक्राइब करिएगा। टायर ब्लॉग, फार्मिंग ब्लॉग, रिम ब्लॉग, पेंटिंग ब्लॉग शेयर करते रहता है बड़े भाई हमारा। जशनदीप सिंह को सपोर्ट करिए, फुल सपोर्ट। इनसे मिलना हो तो नमा शहर में आइए, मिल सकते हो आप। आगे हैं 710 नंबर टायर। फिर आगे हैं 1616 ATF कंपनी। वीडियो लाइक शेयर सब्सक्राइब करके रखें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, टायर ब्लॉग आते रहते हैं।